हेलो दोस्तों, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें मेरी वीडियो को और बेल आइकन की घंटी बजा के मेरे अच्छे दोस्त बने। और कोई भी क्वेश्चन है तो आप मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा। और जबकि मैंने 3 पे रखा हुआ है, जबकि मेरा हम्म। पुराना फ्रिज जो था एलजी का, वो मैं 1 पे रखता था सर्दियों में। हम्म। तो अब इसका फैन नहीं काम कर रहा जो बैक पीछे लगा होता है एक इससे। मिनट सर, एक मिनट मैं वीडियो बना लूँ। हम्म। इसके इस कॉर्नर से आवाज़ आ रही है। हेलो दोस्तों, मैं अजयपाल सिंह। कैसे हैं मेरे दोस्तों? सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम एंड नमस्कारम। मैं आपसे वादा किया था, तो मैं अब जो रिकवर हो चुका हूँ अपनी चोटों से, तो मैं 1-2 दिन के बाद अपनी एक नया वीडियो डालता रहूँगा। पिछले मैंने 2 आवर्स की वीडियो डाली है, उसको बूस्ट वॉच टाइम को बढ़ा दीजिए, क्योंकि मेरा 4 साल से जो वीडियो नहीं डाल रहा था, मेरा चैनल को इन्होंने मोनेटाइजेशन बंद कर दी थी। तो मेरी ये थोड़ी सपोर्ट कर दे और मैं वीडियो डेली बाई डेली एक नई टिप्स देता रहूँ। तो अब ट्रेनिंग बेस में भी मैं लोगों को ट्रेनिंग देता हूँ। आज ये कॉल मेरे पास आई है डोर नॉइज़ की। तो डॉ नॉइस में एक नॉर्मल सा पार्ट होता है, जैसे एक नया फ्रिज होता है। इस मौसम हमारे टेम्परेचर काफ़ी कोल्ड कारण थोड़ी डोर गैस्केट इसकी टाइट हो जाती है। तो हमने इसको सेफ्टी टिप्स दी है, जो आपके पास भी, आपके घर पे भी, अगर आपके किसी कस्टमर के घर में भी ऐसे डोर के नॉइस की इशू आता है, गैस्केट रगड़ने का इशू आता है, वो आपको कैसे सॉल्व करें। मगर हमारे इंजीनियर साहब गए थे उस कॉल पे, तो वो काफ़ी दिन से एक्सलेट किया, तो कस्टमर कूलिंग का बता रहा है, मगर वो डोर नॉइज़ का इशू में बता रहे थे। मगर मैंने डोर नॉइज़ का इशू का सॉल्व कर दिया, क्योंकि कस्टमर ने नया फ्रिज लिया था, स्टोरेज का उसको एक इंडिकेटर नहीं दिया था। क्योंकि जो नया फ्रिज आता है हमारा रेफ्रिजरेटर हम लेते हैं, वो स्टोरेज टाइमिंग 4 आवर्स के बाद इसके स्टोरेज का इसके अंदर फूड्स की सप्लाई रखनी चाहिए, क्योंकि कूलिंग टेम्परेचर एडजस्टमेंट होने में टाइम लगता है। मगर यही छोटा सा पार्ट था, इसको बताना था। और ये मैंने एक छोटी सी वीडियो बनाई है डॉय नॉइस की। कस्टमर को ये हिंज का डेटा होने का बता के गए थे। मगर हमने एक नॉर्मल जो छोटा जुगाड़ होता है, एक घर में हर किसी का कैंडल होती है, कैंडल के साथ उसको रगड़ के कैसे ठीक कर सकते हैं गैस्ट्रिक को। ये देखो, ये हमने एक कैंडल है, कैंडल को इस अच्छी तरह से रगड़ रहे हैं। तो ये कैंडल के कारण जो होता है, जो मॉम होती है उसके पेस्टिंग उस पर लग जाती है, जिसमें कैंडल एकदम रिमूव। अब देखो, अब इसके अंदर नॉइज़ ख़त्म हो गई है। ये छोटा सा ही एक पार्ट होता है, जिसमें हमारी केस काफ़ी उछल जाते हैं। आप भी कर सकते हैं। जी, आपने देखा है, एक आप हर कस्टमर के घर में एक कैंडल होती है, या अपने बैग में भी एक कैंडल ले सकते हैं, जिसके एक मॉम होती है। गैस्केट के आसपास उसको एक साइड में जो कॉर्नर से रगड़ लेंगे, जो जैगेस्टर में थोड़ी सी पेस्टिंग लग जाएगी, जिससे गैस्केट हमारी नरम हो जाती है, जिसमें हमारी जो प्ले भी आ जाती है, थोड़ी फिनिश होता है, गैस्केट में थोड़ी स्लीपिंग भी हो जाती है, जिसमें हमारी टेक्निकल के कारण ये नॉइज़ ख़त्म हो जाती है। ये छोटा सा एक पार्ट आप भी कर सकते हैं। ये नॉइस इशू, डॉट नॉइस इशू जो गैस्केट रगड़ती है, ये एक छोटा सा पार्ट है, जिसमें हमारी काफ़ी कॉल्स होती है, पेंडिंग होती है। हिंज चेंज करना है, गैस्केट चेंज करना है, काफ़ी कॉल पेंडिंग रहती है, और कस्टमर भी कितने दुखी होते हैं। तो बेहात में आप टेक्नीशियन के काम से भी कर सकते हैं, क्लाइंट अपने घर पे भी कर सकते हैं। पुराने फ्रिज में कभी हार्ड हो जाती है, तो मॉम लगा के इसकी गैस्केट को आप लूज़ कर सकते हो, और जिसमें नॉइज़ की इशू होता है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जिसमें आपका भी टाइम बचेगा और क्लाइंट का भी टाइम बचेगा, और क्लाइंट का भी टाइम बचेगा, और क्लाइंट खुद भी अपना काम खुद कर सकते हैं। तो उनको बता सकते हो, क्योंकि सर्दियों के कारण, गर्मियों के कारण हमारे इंडिया टेम्परेचर 2 टेम्परेचर में डाइवर्ट होता है, जिसमें सर्दियों में थोड़ी गैस्केट हार्ड होती है और गर्मियों में थोड़ी नरम हो जाती है।